Hello, students, and welcome to Roshi's Education Point. Today, we will be starting with your Long Man New Images, a comprehensive course in English for Class 3, Chapter 12. Today, we will be doing, and the name of the chapter is The Happy Prince. The theme of this chapter is the world. Before starting, let us look at the word for today, that is swallow. Swallows are birds with short legs and strong wings. स्वैलोज बर्ड्स होती हैं जिनकी लेग्स बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और विंग्स बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं. विंग्स यानी कि उनके पंख. These birds are found everywhere including Antarctica, the coldest place in the world. Swallows feed on small insects. अब ये जो बर्ड्स हैं ये हर जगह मिल जाती हैं. इवन अंटार्कटिका जो सबसे कोल्डेस्ट जगह भी होती है वर्ल्ड की, वहाँ पर भी ये मिल जाती हैं और ये खाती हैं छोटे छोटे इंसेक्ट्स को. In the cross connect we have swallow also means to gulp down food. Chewing and swallowing your food is the first step in your digestive system. जब आप खाने को चबाते हैं और उसके बाद उसको निगल जाते हैं तो निगलने के प्रोसेस को swallow बोलते हैं. When we swallow our food, it enters our stomach through the food pipe. जब हम खाने को फूड को swallow करते हैं तो वो हमारे फूड पाइप के थ्रू हमारे स्टमक में पहुंच जाता है. Then it goes to the small and the big intestines for further breaking down. स्टमक के बाद वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में भी जाता है और हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में भी जाता है जहाँ पर फूड को छोटे छोटे पार्टिकल्स में तोड़ा जाता है. Let us read this play about a different kind of friendship between a small bird and the statue of a rich prince. अब ये एक स्टोरी नहीं है, ये एक प्ले है. प्ले यानी कि ये एक नाटक है जिसमें अलग अलग कैरेक्टर्स होते हैं और यहाँ पर एक फ्रेंडशिप दिखाई गई है एक छोटी सी बर्ड और एक स्टैच्यू में. स्टैच्यू किसका है? एक बहुत रिच अमीर प्रिंस का स्टैच्यू है. इसमें जो कैरेक्टर्स हैं उसमें है नरेटर. नरेटर वो होता है जो स्टोरी प्रेजेंट करता है. द हैप्पी प्रिंस, ये है वो हैप्पी प्रिंस का स्टैच्यू. सिक चाइल्ड्स मदर, एक बच्चा है जिसकी जो काफ़ी ज़्यादा बीमार है, उसकी मम्मी. द मैच गर्ल, एक माचिस की तीली वाली लड़की है. द स्वैलो, सिक चाइल्ड और द राइटर जिसने ये स्टोरी लिखी है. नरेटर. High above the city, on a tall column stood the statue of the happy prince. He was gilded all over with thin leaves of fine gold. For eyes he had two bright sapphires, and a large red ruby glowed on his sword hilt. बहुत ऊपर सिटी के ऊपर जो टॉल कॉलम था एक, वहाँ पर हैप्पी प्रिंस का एक स्टैचू था और उसके ऊपर सोने की लीव्स लगी हुई थी, सोने की पत्तियां लगी हुई थी. आँखों की जगह पर ब्राइट सफ़ायर्स थे. सफ़ायर बहुत प्रेशियस और बहुत कॉस्टली स्टोन्स होते हैं, तो आँखों की जगह पर ब्राइट सफ़ायर्स लगे हुए थे और उनकी जो स्वॉर्ड थी, उनकी जो तलवार थी, उसके ऊपर रूबी, रेड रूबी लगी हुई थी. ये रेड रूबी भी काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होती है. स्वैलो. Settling at the prince's feet to sleep. What luck! I have a golden bedroom tonight. अब स्वैलो एक बर्ड है तो ये प्रिंस के फीट में यहाँ पर बैठकर और रात को सोना चाह रही थी. तो वो खुद ही से बोल रही है कि मेरी किस्मत कितनी अच्छी है, मुझे आज सोने के लिए गोल्डन बेडरूम मिल रहा है, यानी कि सोने का बेडरूम मिल रहा है. Swallow wakes after a drop falls on him. अब स्वैलो सो रहा था लेकिन वो एकदम से जाग गया. उसके ऊपर एक पानी की ड्रॉप आई. Not a cloud in the sky, yet it's raining. How strange. स्वैलो ने सोचा स्काई में एक भी क्लाउड नहीं है, रेनी क्लाउड्स भी नहीं है, तो बारिश नहीं आ रही है, उसके बाद भी मेरे ऊपर एक ड्रॉप आकर गिरी है. Swallow wakes up again, annoyed. What is the use of a statue if it cannot keep the rain off us poor folks? He looked up and is shocked to see the statue crying.
स्वैलो फिर से उठा क्योंकि उसके ऊपर एक और ड्रॉप आकर गिर गई। तो उसने सोचा इतने बड़े स्टैच्यू का क्या ही यूज़ है अगर हम छोटे से बर्ड को वो शेल्टर भी नहीं दे पा रहा है। और जैसे ही स्वैलो ने ऊपर देखा उसने वो तो शॉक हो गया क्योंकि जो हैप्पी प्रिंस का स्टैच्यू था वो रो रहा था। हैप्पी प्रिंस ने बोला, आई एम द हैप्पी प्रिंस, अपना इंट्रोडक्शन दिया कि मेरा नाम हैप्पी प्रिंस है। Swallow shocked. Why are you crying then? You have made me completely wet. Swallow एकदम से शॉक हो गया। अगर तुम्हारा नाम हैप्पी प्रिंस है तो तुम खुश क्यों नहीं हो? और तुमने इतना रोए कि मुझे तो पूरा गीला कर दिया। Happy Prince, when I was alive and had a human heart, I did not know what tears were. I lived in a palace and sorrow was not allowed to enter inside. हैप्पी प्रिंस बता रहा है, जब मैं ज़िंदा था और मेरे पास एक ह्यूमन हार्ट था, उस टाइम पर मुझे पता ही नहीं था कि टीयर्स क्या होते हैं, आंसू क्या होते हैं। मैं अपने पैलेस में रहता था और दूर दूर तक वहाँ कोई दुख था ही नहीं और सॉरोज मेरे तक पहुँच ही नहीं पाते थे। Now that I am dead and have a lead heart, they have set me up here so high that I can see all the sadness in my city, and so I weep. आज जब मैं मर गया हूँ तो मेरा स्टैच्यू इन लोगों ने इतनी ऊपर रख दिया है कि मुझे पूरी सिटी के अंदर जितनी सैडनेस है मुझे वो सब यहाँ से दिख रही है और इसी वजह से मैं रो रहा हूँ। Swallow, murmuring to himself, Lead heart, so you're not completely made out of gold? Swallow खुद ही से बात कर रहा है कि अच्छा तुम्हारा हार्ट लीड का है, यानी कि तुम completely गोल्ड से नहीं बने हुए हो, सोने से नहीं बने हुए हो। Happy Prince, far away in a little street, there is a poor house. Inside the house is a poor woman whose son is very sick. He has fever and is asking for oranges, but his mother does not have any money to buy them. Swallow, swallow, little swallow, will you give her the ruby out of my sword hilt? हैप्पी प्रिंस ने स्वैलो को बोला, बहुत दूर छोटी सी एक स्ट्रीट है जिसमें एक बहुत गरीब सा घर है। उस गरीब घर के अंदर एक गरीब वुमेन है जिसका बेटा काफ़ी ज़्यादा बीमार है। उसे बहुत तेज़ बुखार है और वो ऑरेंजेस मांग रहा है खाने को, लेकिन जो वो मदर है उसके पास पैसे ही नहीं है कि वो ऑरेंजेस खरीद के दे। तो वो स्वैलो से रिक्वेस्ट करता है कि मेरी स्वॉर्ड हिल्ट में से तुम एक रूबी निकाल लो और जाकर उस मदर को दे दो। Swallow, I can't. My friends are waiting for me in Egypt and I must fly there before it gets too cold. स्वैलो ने बोला, मैं नहीं जा सकता हूँ, मेरे फ्रेंड्स सब इजिप्ट में मेरा वेट कर रहे हैं। मुझे वहाँ पर फ्लाई करके जाना है बिफोर इट्स टू कोल्ड, बिकॉज विंटर सीजन के पहले स्वैलोज को एक वार्मर प्लेस में जाना ज़रूरी होता है। हैप्पी प्रिंस, स्वैलो स्वैलो लिटिल स्वैलो, will you not stay with me for one night and be my messenger? The boy is so thirsty and the mother so sad. हैप्पी प्रिंस ने स्वैलो को बोला, क्या तुम एक रात मेरे साथ नहीं रुक सकते और मेरे मैसेंजर बन के वहाँ पर रूबी नहीं दे सकते हो? वो जो बॉय है काफ़ी ज़्यादा थर्स्टी है, प्यासा है, और उसकी जो मदर है वो बहुत सैड है। स्वैलो, आई डोंट थिंक आई लाइक बॉयज़. लास्ट समर व्हेन आई वॉज स्टेइंग ऑन द रिवर there were two rude boys, the miller's sons, who were always throwing stones at me. They never hit me, of course. We swallows fly far too well for that. But it was mean of them to throw stones. स्वैलो ने बोला, मुझे बॉयज़ नहीं अच्छे लगते हैं। लास्ट समर में जब मैं रिवर के पास रहता था तो दो रूड बॉयज़ थे, उन्होंने मेरे ऊपर स्टोन्स फेंके थे। एक भी स्टोन मुझ पर लगा नहीं क्योंकि मैं अच्छे से फ्लाई करके बहुत दूर चला गया था, लेकिन ये उनकी साइड से तो रूड था। हैप्पी प्रिंस, लुकिंग एट द स्वैलो सैडली, प्लीज़। हैप्पी प्रिंस दुखी था तो वो सैडली, एकदम सैड तरीके से वो हैप्पी प्रिंस स्वैलो को देखता है और बोलता है, प्लीज़ इतना सा काम कर दो। स्वैलो ने बोला, इट इज़ वेरी कोल्ड हेयर,
but I will stay with you for one night and be your messenger. स्वैलो ने बोला ठीक है, कोई बात नहीं, मैं एक दिन के लिए तुम्हारे साथ यहाँ रुक जाता हूँ और तुम्हारा मैसेंजर बन के उसके पास चला जाता हूँ. Prince, thank you, little swallow. The swallow flies away and the lights dim down. The lights come alive on right stage, and we see the swallow fluttering its wings above a sick child lying on the ground before flying away. अब प्रिंस थैंक यू बोलता है लिटिल स्वैलो को, और इतने में ही लिटिल स्वैलो वो रूबी लेकर वहाँ से उड़ जाता है. कर्टन्स बंद हो जाते हैं क्योंकि अभी प्ले चल रहा है, और अब लाइट आती है तो स्वैलो उस सिक चाइल्ड के पास है, बीमार बच्चे के पास है, और वहाँ पे फ्लटर कर रहा है, यानी कि अपने जो पंख हैं उसको थोड़ा सा हिला रहा है वहाँ पे बैठ के. Narrator. So the swallow picked out the great ruby from the prince's sword and flew away with it. In his beak, over the roofs of the town, he placed the ruby next to the ailing child's bed and even fanned him with his wings. नरेटर ने बताया कि स्वैलो ने ग्रेट रूबी प्रिंस के स्वॉर्ड में से निकाली, इतना उड़ते हुए गया वो, और वो जो बीमार बच्चा था उसके बेड के साइड में उसने वो रूबी रखा और अपने पंख को फ्लटर किया, हिलाया, जिससे कि उसको थोड़ी हवा भी हो जाएगी. सिक चाइल्ड. ओह, आई फील सो कूल, आई मस्ट बी गेटिंग बेटर. अब सिक चाइल्ड को तो नहीं पता कि बिकॉज स्वैलो वहाँ पे फ्लटर कर रहा है इस वजह से उसको हवा आ रही है. सिक चाइल्ड ने सोचा मुझे अभी काफ़ी ठंडा ठंडा लग रहा है, यानी कि मैं ठीक हो रहा हूँ. The lights on center stage come back on and we see the swallow at the foot of the prince. दोबारा से सेंटर की लाइट चालू हो जाती है और वहाँ पर अब हम देखते हैं कि स्टैचू है हैप्पी प्रिंस का और उनकी फीट में स्वैलो बैठा हुआ है. स्वैलो. Tonight I go to Egypt. स्वैलो ने बोल दिया ठीक है, कल रात तो मैं यहाँ रुक गया था, लेकिन आज रात को तो मैं इजिप्ट जाऊंगा. Happy Prince. Swallow, swallow, little swallow, will you not stay with me one night longer? हैप्पी प्रिंस ने फिर से पूछा, स्वैलो स्वैलो, क्या तुम एक दिन और मेरे साथ नहीं रुक सकते हो? स्वैलो. आई एम वेटेड फॉर इन इजिप्ट. टुमारो माई फ्रेंड्स विल फ्लाई फर्दर साउथ टू द जंगल्स ऑफ अफ्रीका. दे आर वेटिंग फॉर मी टू जॉइन देम. स्वैलो ने बताया कि मेरा सब इजिप्ट में वेट कर रहे हैं और कल मेरे फ्रेंड्स वहाँ से उड़कर साउथ में चले जाएंगे, अफ्रीका के जंगल्स में. वो मेरा वेट कर रहे हैं उन लोगों को ज्वाइन करने के लिए. हैप्पी प्रिंस. स्वैलो स्वैलो लिटिल स्वैलो, फार अवे अक्रॉस द सिटी आई सी अ यंग मैन leaning over a desk covered with papers. He is trying to finish a play for the theatre, but he is too cold to write any more. There is no fire in his room, and his hunger has made him faint. फिर से हैप्पी प्रिंस बोल रहा है, स्वैलो स्वैलो लिटिल स्वैलो, बहुत दूर सिटी में मैं एक यंग मैन को देख रहा हूँ जो अपनी डेस्क पर झुका हुआ है, खूब सारे पेपर्स से कवर्ड है. वो कोशिश कर रहा है एक प्ले को कंप्लीट करने के लिए, एक थिएटर के लिए, बट ही इज़ टू कोल्ड, उसको काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही है, एंड वो अब आगे नहीं लिख सकता है. क्यों? बिकॉज देयर इज़ नो फायर इन हिज रूम. हम लोग जब भी ठंड हो जाती है तो बॉन फायर जला लेते हैं, थोड़ी सी आग जला देते हैं घर में ताकि कि वार्म हो जाए. यहाँ पर उसके पास कोई फायर नहीं है एंड भूख की वजह से वो फेंट हो चुका है, यानी कि बेहोश हो चुका है. Swallow, I will wait with you one night longer because you really have a good heart. Shall I take him another ruby? स्वैलो ने बोला ठीक है, मैं एक और दिन तुम्हारे साथ रुक जाऊंगा क्योंकि तुम्हारा दिल बहुत अच्छा है. क्या मैं उसके पास एक और रूबी लेकर चला जाऊं? Happy Prince. Alas, I have no ruby now. My eyes are all that I have left. They are made of rare sapphires. Pluck out one of them and take it to him. हैप्पी प्रिंस ने बोला मेरे पास तो अब रूबी बची ही नहीं है, मेरी आईज ही हैं बस जिसमें 2 सफ़ायर्स हैं, काफ़ी कॉस्टली हैं, तो उसमें से तुम एक सफ़ायर ले जाओ और उन्हें दे दो. स्वैलो वीपिंग.
आई कैन नॉट डू दैट। स्वैलो रोते हुए बोल रहा है, मैं तुम्हारी आंखें नहीं निकाल सकता हूँ। हैप्पी प्रिंस, स्वैलो स्वैलो लिटिल स्वैलो, प्लीज डू एज आई कमांड यू। The swallow flies away, and the lights dim down. The lights come alive on right stage. We see a poor, cold, hungry writer working on his play. हैप्पी प्रिंस स्वैलो को बोलता है, जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा ही करो। स्वैलो उड़ के जाता है। सेंटर की लाइट फिर बंद हो जाती है, राइट हैंड साइड के स्टेज की लाइट जलती है। वहाँ पर एक बहुत पुअर और ठंड में कांपता हुआ भूखा राइटर है जो अपने प्ले पर वर्क कर रहा है। Narrator. So the swallow plucked out the prince's eye and flew away to the student's room. It was easy enough to get in, as there was a hole in the roof. Through this he darted and came into the room. The young man had his head buried in his hands, so he did not hear the flutter of the bird's wings, and when he looked up, he found the beautiful sapphire lying on the withered violets. नरेटर ने बताया, स्वैलो ने प्रिंस का एक आई का जो रूबी थी, जो सफ़ायर था, वो प्लग किया और उस स्टूडेंट के रूम में चला गया। वहाँ पर छत की साइड पर एक छोटा सा होल था जहाँ से वो चुपचाप जल्दी से रूम के अंदर आ गया। यंग मैन अपना सिर अपने हाथ में लिए हुए उन पेपर्स के बंडल्स के आगे बैठा हुआ था। इस वजह से उसने बर्ड के अंदर आने की आवाज़ नहीं सुनी। जब उसने ऊपर देखा तो उसने पाया कि वहाँ पर सफ़ायर रखा हुआ था, सूखे हुए वायलेट्स के पास। राइटर, looking happy. Someone likes my play and gave me this. Now I can finish my play. राइटर ने बोला, शायद कोई मेरे प्ले से काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया होगा और उसने मुझे ये दिया है। अब मैं अपना प्ले फिनिश कर सकता हूँ। The lights dim down and come alive on center stage. We see the bird at the prince's feet again. लाइट वापस से राइट हैंड साइड की बंद हो जाती है, सेंटर स्टेज की लाइट चालू होती है और फिर से जो बर्ड है, जो स्वैलो है, वो प्रिंस के फीट में आके बैठी है। स्वैलो, आई एम फाइनली गोइंग टू इजिप्ट, आई केम टू बिड यू गुड बाय। स्वैलो ने बोला, अब तो मैं फाइनली इजिप्ट जा रही हूँ और मैं तुम्हें गुड बाय बोलने आई हूँ। हैप्पी प्रिंस, स्वैलो स्वैलो लिटिल स्वैलो, विल यू नॉट स्टे विथ मी वन नाइट लॉन्गर। हैप्पी प्रिंस ने फिर से रिक्वेस्ट करी कि प्लीज़ मेरे साथ एक और नाइट रुक जाओ। स्वैलो, इट इज़ विंटर एंड द स्नो विल सून बी हेयर। इन इजिप्ट द सन इज़ वार्म ऑन द ग्रीन palm trees. Dear prince, I must leave you, but I will never forget you. Next spring, I will bring you back to beautiful jewels in place of those you have given away. स्वैलो ने बोला कि विंटर आने वाली है, जल्द ही यहाँ पर स्नो आ जाएगा। इजिप्ट में सन काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है। तो डियर प्रिंस, अब मुझे तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, लेकिन मैं तुम्हें कभी भी फॉरगेट नहीं करूँगी, भूलूंगी नहीं। नेक्स्ट स्प्रिंग में मैं फिर से तुम्हारे पास आऊँगी और दो ब्यूटीफुल ज्वेल्स लेकर आऊँगी, उन दो ज्वेल्स के बदले जो तुमने लोगों को दे दिए हैं। प्रिंस, इन द स्क्वायर बिलो देयर इज़ अ लिटिल मैच गर्ल. She has let her matches fall in the gutter, and they are all spoiled. Her father will beat her if she does not bring home some money, and she is crying. प्रिंस ने फिर से बताया कि नीचे स्क्वायर में चौराहे पर एक छोटी सी माचिस की तिलियां बेचने वाली लड़की है, जिसकी सारी तिल्ली गलती से गटर में गिर गई है, सारी खराब हो गई है। उसके फादर हैं, वो उसे मारेंगे अगर वो घर पे कुछ पैसे लेकर नहीं गई, और इसी वजह से वो रो रही है। Swallow, I will stay with you one night longer, but I cannot pluck out your second eye. You would be quite blind then. स्वैलो ने बोला, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ एक और रात रुक जाती हूँ, लेकिन अब मैं तुम्हारी वो सेकंड आई का सफ़ायर नहीं निकालूंगी, क्योंकि उसके बाद तो तुम ब्लाइंड हो जाओगे। प्रिंस, swallow swallow little swallow, please do as I command you. Lights dim down and come alive on right stage. We see a match girl sobbing. The swallow flies to her. प्रिंस बोलता है स्वैलो से, जैसा मैं तुम्हें कमांड कर रहा हूँ वैसा ही तुम करो। लाइट्स
वापस से चली जाती हैं। राइट स्टेज की लाइट जलती है। वहाँ पर एक मैच गर्ल है जो कि रो रही है। तो स्वैलो उसके पास उड़कर जाता है। Narrator, so he plucked out the prince's other eye and darted down with it. He swooped past the match girl and slipped the jewel into the palm of her hand. नरेटर ने बताया कि स्वैलो ने प्रिंस का दूसरी आई का सफ़ायर भी निकाल दिया था और उसके बाद वो जल्दी से मैच गर्ल के पास गया और वो सफ़ायर उसके हाथ में स्लिप करके रख दिया। मैच गर्ल लाफिंग एंड रनिंग होम, व्हाट अ लवली बिट ऑफ ग्लास। मैच गर्ल काफ़ी ज़्यादा खुश हो गई और वो अपने घर भाग रही है ये बोलते हुए कितना सुंदर ग्लास है। The lights dim down and come alive on center stage. We see the bird at the prince's feet again. राइट साइड का जो लाइट है वो वापस से डिम हो जाती है। सेंटर स्टेज की लाइट वापस से चालू हो जाती है और हम बर्ड को प्रिंस की फीट में देख रहे हैं। Swallow, you are blind now, so I will stay with you always. स्वैलो ने बोला, अब तो आपको कुछ दिख भी नहीं रहा है, तुम तो पूरी तरीके से अंधे हो चुके हो। अब मैं आपको छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगी। प्रिंस, नो लिटिल स्वैलो, यू मस्ट गो अवे टू इजिप्ट। प्रिंस ने बोला, नहीं स्वैलो, अब तुम्हें इजिप्ट जाना है। स्वैलो, स्लीपिंग एट द प्रिंसेस फीट, आई विल स्टे विथ यू ऑलवेज। स्वैलो ने फिर बोला, नहीं मैं नहीं जाऊंगी, मैं हमेशा आप ही के पास रहूंगी। Narrator, all the next day the swallow sat on the prince's shoulder and told him stories of what he had seen in strange lands. Next day, because अब प्रिंस को तो कुछ दिख नहीं रहा है, तो स्वैलो प्रिंस के शोल्डर पे बैठती है और उसे वो सारी स्टोरीज बताती है जो उसने अलग अलग लैंड्स पे देखी होती है। अलग अलग चीज़ें बताती है जो उसने हर जगह देखी है। With this, your chapter is completed. I hope you understood it. If you understand this chapter, kindly like and subscribe my channel. Thank you so much. Keep watching.